हेलो दोस्तों, आप लोग जैसे कि आप देख रहे हो ये पूरा ट्रक बनाया गया। इस पे ये दिखाया गया पुष्पा फिल्म का। जैसे कि मतलब जो ट्रक होता है, जो माइग्रेंट वर्कर होता है, माइग्रेंट वर्कर मतलब एक जगह से कैसे दूसरी जगह पे मतलब ट्रक पे जाया जाता है। तो ये बनाने के लिए बहुत दिन लगा है। इस पे जितना भी लगा हुआ है सब स्टील बॉल, स्टील प्लेट, स्टील डिस्क, ये सब लगा हुआ है। तो अब जितना भी ये सब देख रहे हैं पूरा का पूरा स्टील से बना हुआ है। स्टील बॉल होता है ना, छोटा छोटा स्टील बॉल से पूरा का पूरा ट्रक को बनाया गया है। अगर वीडियो को अच्छा लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करो, शेयर करो, कमेंट करो, सब्सक्राइब करो। थैंक यू सो मच, लव यू फॉर वॉचिंग।